गजब का जुगाड़ है भैया इस अरबी के पास। देखो इसके खेत में जो है मजरे में ये प्लास्टिक का पाइप लगा था। अब मशीन हम लोग इंतजार कर रहे थे 1 घंटे से, ठीक है। ये मेरे कपिल के भाई का जो है, अब मजरा मतलब यहाँ पे खेती होता है, ये पानी इसी से जाता है। और इंतजार करते करते थक गया। क्या किया, बोला मेरे गाड़ी में रस्सी बांधो मैं निकालता हूँ। देखो कितना गजब का जुगाड़ लगा है। और आगे बैठा है, गाड़ी चला रहा है एकदम आराम आराम से। देखो पूरी की पूरी जो है निकल गई। ये यहाँ पे खराब था, इसको जो है चेंज करना था। इतनी वजह से पूरा पाइप निकालना पड़ रहा है। आइडिया देखो, यहाँ पे बांध दिया है एक, देखो रस्सी देखो यहाँ पे, अब उधर भी, अभी और लंबा है, पूरा निकालना है। तो गजब का